अगर तुम्हारे पास बिल्ली है तो तुमने देखा होगा कि वो अक्सर ऐसी आवाजें निकालती रहती है। लेकिन क्यों? दरअसल बिल्लियां ऐसा तब करती है जब उनकी आंखों के सामने शिकार होता है, लेकिन वो चाहकर भी उसका शिकार नहीं कर पाती। तो ऐसे में वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती है कि शिकार को खाऊं कैसे। लेकिन शिकार को देखकर उसके मुंह में पानी भी आ रहा होता है, जिससे उसे एक्साइटमेंट भी होती है। और शिकार को खाने की यही एक्साइटमेंट और फ्रस्ट्रेशन के चलते बिल्लियां ऐसी अजीब आवाजें निकालने लगती है।